بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم، میں ہوں قیصر ملک، آپ لوگوں کے ساتھ سرونگ اینڈ انجینئرنگ ڈیزائننگ انفارمیشن کے پلیٹ فارم سے. آج ہم آپ کو وہ ورٹیکل کرو کیلکولیٹر کے بارے میں بتائیں گے کہ آپ اس کو کیسے کیلکولیٹر کو آپ ایکسل کے اندر بنا سکتے ہیں، جس کے اندر کہ جس طرح آپ کیلکولیٹر کے اندر اپنا فارمولا سیٹ کر کے اس کو آپ آنسر دباتے ہیں تو یہ آپ کو اس کا جواب دیتا ہے. اس طریقے سے یہ ایک سمپل سا فارمیٹ بنے گا اور اس کو ہم بتاتے ہیں آپ کو کہ اس کو آپ نے کیسے بنانا ہے. ادھر میں اس کی آئی ڈیز چینج کروں گا تو نیچے یہ ہمیں آپ کو اس کا ایلیویشنز دے دے گا. تو اس کے لیے آپ ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کر لیجئے تاکہ ہماری تمام اپڈیٹس آپ کو ملتی رہیں. تو آئیں شروع کرتے ہیں، دیکھیں کہ یہ کیلکولیٹر آف ورٹیکل کرف کیلکولیشنس کا. اس میں یہ آپ کو بلو کلر کے جو نظر آ رہے ہیں اس کو آپ اس میں آپ نے ان پٹ کرنا ہے، اور ان پٹ کرنے کے بعد باقی آپ نے صرف آگے اسٹیشن دیتا جانا ہے، چینج کرتا جانا ہے یا آپ کو ایلیویشنز اس کے دیتا جائے گا. تو بہت ایزی اور سمپل طریقہ ہے گا. یہ دیکھیں، یہ اس کو ادھر سے آپ اس کو ادھر سے ہم ڈیلیٹ کر دیتے ہیں اس کو، یا اس کو ہم پہلے اس میں ان پٹ کر کے چیک کرتے ہیں کہ یہ ہمارے پاس اس کو ہمیں یہ دے رہا ہے یا نہیں. یہ دیکھیں، یہ ہمارے پاس ورٹیکل کرو ہے، اس کو ہم ادھر انٹر کرتے ہیں. یہ وی پی آئی ہے 352.65 انٹر. ایلیویشن اس کا 199.49. ایل وی سی ہے اس کی 250 انٹر. اس کے بعد ہے جی ون ہے 0.06 مائنس 0.06، اور جی ٹو ہے ہمارے پاس اس کا پاس 1.59. جی ٹو آ گیا پلس 1.59. یہ دیکھیں، یہ اس نے ہمیں ادھر اس کی کیلکولیشنز آ گئی ہیں ہمارے پاس. یہ وی پی سی، وی بی ٹی اور ایم او اس نے کیلکولیٹ کر کے، اور نیچے ہم اس کا اسٹیشن دیتے ہیں اور اس کو رفلی چیک کر لیتے ہیں تاکہ ہمیں اگر کسی قسم کی پرابلم ہے تو ہم ادھر اس کو سالو کر لیں. اس کے لیے پی سی پوائنٹ ہے ہمارے پاس 227.65. یہ دیکھیں، یہ وی پی سی آپ کو نظر آ رہی ہوگی، اور اس کا ایلیویشن ہے 199.56. اسی طریقے سے یہ پی ٹی پوائنٹ ہمارے پاس 477.548 اور 65، اور ایلیویشن اس کا 201.478. اور نیچے یہ اس کا ایم او دے رہا ہے، اور ای 0.51. یہ دیکھیں ذرا آ رہا ہے ہمارے پاس 0.51. تو اس کے ہم دیکھیں یہ ورکنگ کیسے کرتا ہے. اگر ہم یہ، اور یہ آپ کو آپ یہ پی آئی ڈی آپ دیں گے تو یہ آپ کو جو آپ کی پچھلی ورٹیکل پی وی ٹی پوائنٹ ہے اس پوائنٹ سے لے کے اگلی طرف کے پی سی پوائنٹ تک کا پورے کیلکولیشن یہ لیولز آپ کو یہ کیلکولیٹ کر کے دے گا. تو سب سے پہلے دیکھیں، یہ ہم ادھر آ جاتے ہیں 00 اسٹیشن، ادھر 00 کے اوپر بلیک کلر میں 199.71. اس کے بعد آگے ہم 60 کے اوپر، 60 والی آئی ڈی 199.6. اسی طریقے سے ہم آ جاتے ہیں آپ 220 والی آئی ڈی کے اوپر 199.57. ابھی ہم ورٹیکل کرف کے اندر آ جاتے ہیں، 0+280 199.62. اسی طریقے سے ہم آگے آ جاتے ہیں 400 والی آئی ڈی کے اوپر ورٹیکل گراف کے اندر 200.442. دیکھیں یہ 200.442، یہ ہم آگے نکل آتے ہیں پی ٹی پوائنٹ سے، 0+500 والی آئی ڈی ہم دیتے ہیں اس کو 201.833. یہ ریڈ کلر والا لیول، یہ دیکھیں، یہ ہم نے رینڈملی اس کو چیک کر لیا 540، 202.469، 202.47. تو یہ دیکھیں، یہ ایک سمپل سا اس کا میتھڈ
और तरीक़ाकार। अभी हम चलते हैं अपने इसको हमने बनाना कैसे, बहुत ही सिंपल और इजी तरीक़ाकार है। वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। देखें इसमें हम इसको इसमें हम चलते हैं। देखें इसके नीचे ये हमने फार्मूले लिखे हुए, ये लास्ट वीडियो मेरी जिसमें के अंदर के हमने एक्सेल के अंदर ग्रेड शीट बनाई थी उसके अंदर भी इसकी डिटेल वर्किंग की थी, लेकिन वो चूँकि ग्रेड शीट थी लंबे फार्मेट के अंदर आर डी वाइज, तो ये कैलकुलेटर आएगा। कैलकुलेटर को हम इसको इजीली कैसे बनाते हैं उसके लिए भी इधर से मैं आपको ये डिलीट कर देता हूँ इसके जो आउटपुट्स हैं, और उसको हम दोबारा बनाते हैं और उसको आखिर तक लेके जाते हैं। सबसे पहले हम आ जाते हैं वी पी सी के अंदर। देखें ये वी पी सी का एलिवेशन है, ये वी पी सी स्टेशन जो उसका फार्मूला है वो वी पी आई स्टेशन माइनस एल सी। एल सी के बारे में मैं आपको बता दूँ, एल सी हमारे पास ये इधर एक कॉलम हमने बनाया, ये एल वी सी डिवाइडेड बाई टू है। इसको चूँकि ये फार्मूले के अंदर डिवाइडेड बाई टू के तौर पर यूज़ होता है तो फार्मूला लंबा हो जाता है, इसलिए इसको हमने अलहदा से एक टेबल बना के इसको रख दिया। ये कैलकुलेशन है, ये मैं आपको इसकी पूरी डिटेल बताता हूँ। देखें ये कैलकुलेशंस को, ये हमारा फार्मूला लगा हुआ है और इफ़ और ये देन और ग्रेटर देन वगैरह के साथ, इसके बारे में हम आपको पूरी डिटेल अभी बताते हैं। तो सबसे पहले वी पी सी को इजीली इज इक्वल टू वी पी आई स्टेशन माइनस एल सी, वी पी आई स्टेशन माइनस एल सी, इंटर। ये हमारे पास इसका स्टेशन आ गया। इसके बाद इसका एलिवेशन कैलकुलेट करते हैं, वी पी सी एलिवेशन का ये अगले वाला कॉलम है। ये देखें ये मैं आपको इधर हाईलाइट कर दिया, इज इक्वल टू वी पी आई एलिवेशन प्लस माइनस जी वन मल्टीप्लाइड बाई एल सी ब्रैकेट क्लोज डिवाइडेड बाई हंड्रेड। ये देखें इसमें ये हमारे पास इधर लेवल आ गया इसका। इसी तरीके से हम जाते हैं वी पी टी स्टेशन के अंदर, वी पी आई प्लस एल सी, वी पी आई स्टेशन प्लस एल सी। ये इसका नीचे फार्मूला है इसका पी वी टी एलिवेशन का, पी वी आई एलिवेशन प्लस ब्रैकेट जी टू मल्टीप्लाइड बाई एल सी ब्रैकेट क्लोज डिवाइडेड बाई हंड्रेड। ये देखें ये मेरे पास आ गया इसका। इसमें हम गलती कर गए थे ऊपर, ये हमने इसका एलिवेशन सिलेक्ट करना था और हम इसका स्टेशन सिलेक्ट कर गए थे, हम नीचे से आकर इसका एलिवेशन दोबारा सिलेक्ट कर लेते हैं। ये देखें ये हमारे पास सिंपल सी कैलकुलेशन से कंप्लीट हुई। आगे आ जाते हैं एमओ की तरफ, मिड ऑर्डिनेट या ई की तरफ। इसका फार्मूला है जी टू माइनस जी वन डिवाइडेड बाई 400 मल्टीप्लाइड बाई एल सी इज इक्वल टू ब्रैकेट स्टार्ट जी टू माइनस जी वन डिवाइडेड बाई 400 मल्टीप्लाइड बाय एल सी। ये देखें ये हमारे पास एमओ कैलकुलेट हो गया इसका। और अभी जो इधर तक हम आ गए, अब बाकी आते हैं हम इस पोर्शन की तरफ, इस पोर्शन को हमने कैसे चेक करना है। इसकी जो हमने अभी कैलकुलेशंस की है इसको हम प्रोफाइल के हिसाब से चेक कर लेते हैं। देखते हैं कि ये हमारा पी वी सी पॉइंट और बाकी ठीक है। 277.65 पी वी सी स्टेशन और एलिवेशन है 199.56। इसके बाद इसी तरीके से हमारा पी टी पॉइंट 477.548 477.650 और 648 है, और इसी तरीके से 201.478 और हमारा जो ई था वो था 0.51 और हमारे पास इधर आ गया
516। तो आगे चलते हैं हम अपने फार्मूले की तरफ। देखें, ये इसकी कैलकुलेशंस के लिए हमने एक साइड पे एक टेबल बना दी है। ये आप इधर इसको क्लिक करेंगे, ये देखें, ये पूरा ये इफ फार्मूले के थ्रू ये चलता है। और इसमें आप लॉजिकल, ये देखें आपको नीचे नज़र आ रहा है, लॉजिकल टेस्ट वैल्यू इफ ट्रू और वैल्यू इफ फॉल्स, इसके मुताबिक ये काम करता है। GW बेसिक लैंग्वेज के ऊपर ये काम करता है। तो आए हम इसको इधर से बनाते हैं, इसको हम इधर से कैलकुलेट को ज़ीरो करते हैं। और इसका फार्मूले का बेसिकली जो फार्मेट है वो मैंने इधर नीचे बना के रखा हुआ है, वो हम इधर से कॉपी करते हैं इसको। और इसको हम अपने नज़दीक इधर किधर पेस्ट करते हैं ताकि ये हमें जैसे नज़र आता रहे। ये देखें, ये हमने इधर फार्मूला अपना पेस्ट कर लिया। इसको एक सेट नीचे कर लेते हैं ताकि वाल को डिस्टर्ब ना करें। ये देखें, कैलकुलेशन फार्मूला जो है इसका, इफ ब्रैकेट स्टार्ट रिक्वायर्ड डिस्टेंस लेस देन 0, G1। अगर आपका रिक्वायर्ड डिस्टेंस कम हो G1 ग्रेड के साथ, तो मल्टीप्लाइड बाई ये ज़रब मल्टीप्लाई बाई रिक्वायर्ड डिस्टेंस, और इसके अंदर आप प्लस PVC एलिवेशन कॉमा, ये आपका लॉजिकल टेस्ट होएगा। और इसको हम देखें बनाते हैं और इजीली इसको, ताकि ये हम आ जाते हैं इक्वल टू, डायरेक्ट हम इधर से इफ़ में चले जाते हैं। फार्मूले के थ्रू भी आप जा सकते हैं इसके अंदर, ये इफ़ वाला फार्मूला आया हुआ है इसके अंदर, लेकिन हम सिंपल सा उसको मेथड के ज़रिए इधर से करेंगे, इसमें कोई मसले वाली बात नहीं है। इफ़ रिक्वायर्ड डिस्टेंस, रिक्वायर्ड डिस्टेंस के मुताबिक मैं आपको बता दूं, ये रिक्वायर्ड डिस्टेंस का एक कॉलम है जिसके अंदर के ये रिक्वायर्ड स्टेशन और हमारे पास मौजूदा जो लेवल है VPC के ज़रिए, VPC और VPP एलिवेशन के ज़रिए, ये हमारे पास जो हम इधर एलिवेशन देंगे अपना स्टेशन देंगे अपना, उसके मुताबिक जो हमारे पास डिस्टेंस आएगा वो हमारा रिक्वायर्ड डिस्टेंस कहलाएगा। सपोज ये 227.65 है, तो मैं इधर 230 देता हूँ तो ये 2.35 मीटर इधर डिस्टेंस आ जाएगा। इधर मैं 260 दे देता हूँ, ये 32.35 मीटर इसका डिस्टेंस आ जाएगा। इसी तरीके से मैं इसको 500 दे देता हूँ, तो ये पूरी ये एक रिक्वायर्ड डिस्टेंस हमारा होएगा इस रिक्वायर्ड स्टेशन के हिसाब से माइनस VPC के साथ। इसकी बहुत अहमियत है, इसी हिसाब से हमने कैलकुलेशन करनी है इसकी। तो आए चलते हैं, ये देखें, फार्मूला शुरू करते हैं। इसके लिए आपको ये होगा कि इधर वाला कॉलम आपको ये आप एक्सटेंड कर दें, बड़ा कर दें, ताकि ये आपकी इन फिगर्स के साथ ये आपको प्रॉब्लम्स ना क्रिएट करें। फार्मूला चूँकि काफ़ी बड़ा है कैलकुलेशंस के हिसाब से, तो ये लें हम इधर से स्टार्ट करते हैं इसको। इज इक्वल टू इफ ब्रैकेट स्टार्ट रिक्वायर्ड डिस्टेंस, ये हमारे पास रिक्वायर्ड डिस्टेंस आ गया, लेस देन 0, G1% मल्टीप्लाइड बाय रिक्वायर्ड डिस्टेंस प्लस VPC एलिवेशन कॉमा, इधर हमारा ये लॉजिकल टेस्ट है, ये पहले इफ़ के साथ ये कंप्लीट हुआ है। अभी आगे हम दूसरा वैल्यू इफ़ टू के साथ हम दोबारा जाते हैं इसके अंदर। इफ़ दोबारा इंटर किया हमने, ब्रैकेट स्टार्ट रिक्वायर्ड डिस्टेंस ग्रेटर देन LVC कॉमा G2 मल्टीप्लाइड बाय ब्रैकेट स्टार्ट रिक्वायर्ड डिस्टेंस माइनस LVC ब्रैकेट क्लोज परसेंटेज प्लस VPT एलिवेशन कॉमा VPC एलिवेशन प्लस ब्रैकेट स्टार्ट G1 मल्टीप्लाइड बाय रिक्वायर्ड डिस्टेंस
divided by 100 plus double bracket g2 minus g1 g2 minus g1 bracket close divided by again bracket start 200 multiplied by LVC bracket close multiplied by required distance multiplied by again required distance और इसके बाद हम अपने अपनी ब्रैकेट को क्लोज कर देना है। क्लोज मतलब ये देखिए इधर रेड और रेड यू स्टार से लेकर एंड तक हमने क्लोज कर दी और उसको हमने इधर इंटर कर दिया। देखिए ये हमारे पास इसका ये अभी कंप्लीट हो गया फार्मूला और ये आप देख रहे हैं कि ये मैंने 5 से 7 मिनट टोटल लगे हैं। आप भी थोड़ी सी मेहनत इसको कर लीजिएगा ताकि इसको प्रॉब्लम ना आए। तो ये देखें ये हमने इधर इसको कर लो पहले सेल इसका खोल लिया था ताकि हमारे पास इसके फार्मूले में प्रॉब्लम्स ना आए। तो ये 288.1.3 इधर आ गए। इसको आप ये देखें इधर हमने इसको प्लस का साइन दे के और इज इक्वल टू इधर कर लिए कैलकुलेट। हम इसको इधर भी कर सकते हैं लेकिन चूँकि वो आप फिर इधर जब आप क्लिक करते हैं तो उसके साथ फार्मूला डिस्टर्ब होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं जिसमें बाज़ुकात पता नहीं चलता और वो आपका रिज़ल्ट जो है वो गलत आता है। तो इसको देखें इधर से हम इसको दोबारा इधर से हम इसको डिलीट किया इज इक्वल टू प्लस वाला साइन और इसको हमने सेलेक्ट कर लिया 201.833। ये दो कॉलम आपको नज़र आ रहे हैं बिलो एलिवेशन। आप इसमें आप जो मर्ज़ी लिख सकते हैं। आप इधर सब ग्रेड का लेवल चाहिए आपको या सब बेस का जो आपका स्ट्रक्चर आएगा उसको आप इसमें से माइनस कर सकते हैं। सब ग्रेड लेवल सब बेस और जो जितना आपका डिज़ाइन स्ट्रक्चर आएगा ये 15 सेंटी.30 सेंटी वो एक ही कॉलम के अंदर आपको इसके अंदर आप लेकर आ सकते हैं। इसके साथ आपने इधर से किया 22.3 माइनस देखिए जितने जितना हम इसको करेंगे उसके अंदर से ये उतना माइनस करता जाएगा। इसमें कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं। तो ये देखें ये बहुत ही सिंपल तरीके से ये हमने अपना कैलकुलेटर वर्टिकल कर्व्स का ये हमने ड्रा किया एक्सेल के अंदर। इसको अभी हम मोटा मोटा चेक कर लेते हैं ताकि हमें किसी किस्म की अगर प्रॉब्लम्स है तो हम इसको दोबारा देख लेते हैं। तो इसके लिए डेटा हम दोबारा दे देते हैं इसके अंदर इसको डिलीट कर देते हैं सारे क्वेश्चन को क्योंकि ये पुराना डेटा इसके अंदर एंटर किया था हमने चेकिंग करने से पहले। तो इसके लिए आ जाते हैं हम इधर दोबारा एक्सेल के ऊपर। UPI सेशन है 3252.65। UPI सेशन आ गया 3252.65। इंटर एलिवेशन आ गया इसका 199.409 और इसके बाद LVC आ गई इसकी 250 meters कर्व लेंथ। ग्रेड वन आ गया इसका 0.06 - 0.06% और ग्रेड टू आ गया इसका +1.59। ये देखें इसमें MO वगैरह हमारा E.51, 0.516, PC station 227.65, elevation 199.56 और इसी तरीके से PVT station 2477.54, 64, 65, 201.478. तो आए हम अब इसकी कैलकुलेशन चेक करते हैं।
199.702, 199.71, इसके बाद 50, 60, 0+60, 199.666, 199.666, देखें रैंक अंदर आपको आ रहा है 180, 199.59, 199.59, इस तरह हम अभी कलफ के अंदर आ जाते हैं और 0+300 वाली आरडी हम देते हैं 300, 199.694, ये 199.69, और इसी तरीके से 400 वाली आरडी। अगर आपने वीडियो लाइक नहीं की तो वीडियो लाइक ज़रूर कर दें और चैनल भी ज़रूर हमारा सब्सक्राइब करें। देखें 0+400 वाली आरडी और 0+200, 0.44, 20.442, हम इसी तरह वर्टिकल कर्व से आगे निकल जाते हैं इसको, और 0+500 और 201.833, 201.83 और 520, 202.515, 202.515 और 540, 202.47, 202.47। तो ये देखें, ये हमने बहुत ही सिंपल तरीके से और बहुत ही इजीली ये कैलकुलेटर अपना ड्रा किया, इसके अंदर बनाया, और इसकी वर्किंग भी आपने देखी है कि ये इसके फार्मूला है। इसको आप सेव करके और अपने पास इजीली इसकी वर्किंग कर सकते हैं और कोई प्रॉब्लम्स वाली बात इसमें नहीं है, और आप अपना काम बहुत ही इजी तरीके से कर सकते हैं। ये आपने जो कैलकुलेशन वाला कॉलम बनाया था, इसको आप हाइड से हाइड कर लें ताकि वो आपके पास किसी किस्म की प्रॉब्लम्स ना आए और आप अपना काम सबके साथ करते रहें। और ये जो आपकी कैलकुलेशन, आप इसको दोबारा चेक करना चाहें तो जैसे आप आके इसको अनहाइड कर लें, ये आपकी कैलकुलेशन चेक हो सकती है, इसको आप चेक कर सकते हैं, इसमें एडिट कर सकते हैं। अगर कोई आपको प्रॉब्लम नज़र आ रही है वैसे उसको हाइड करके रखें ताकि कोई मज़ीद आपको इसके अंदर किसी किस्म की डिस्टर्बेंस या कोई और बंदा आपके सिस्टम के अंदर बैठता है वो उसको चेंज ना कर सके और आपकी वर्किंग के अंदर प्रॉब्लम्स ना आए। तो हमारे साथ रहिए, हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिए। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।